तो फाइनली आज एक वेबसाइट डिजाइनर को भी हायर किया क्योंकि वेबसाइट डिजाइनिंग का वर्क बहुत ज्यादा था और मैं अकेले सर्विस नहीं दे पा रहा था। तो हेलो, मैं हूँ एक वीडियो एडिटर और मैं अगले 2 मंथ के अंदर वीडियो एडिटिंग से किसी भी लिखने का चैलेंज लिया हूँ। तो आज है मेरा डे 21। तो हमारा फर्स्ट क्लाइंट को अपने एजेंसी के लिए एक वेबसाइट डिजाइनिंग करवानी थी और दूसरे क्लाइंट को अपनी शॉर्ट वीडियो डॉक्यूमेंट्री स्टाइल में एडिट करवानी थी और मेरे तीसरे क्लाइंट को अपनी 2 जिम वीडियो एडिट करवानी थी और इन सबको मिलाकर आज की अर्निंग हुई है 3500 रुपए। अगर आपको भी क्लाइंट्स कैसे लाते हैं इसकी गाइड चाहिए तो आप मुझे फॉलो करके नीचे कमेंट कर देना क्लाइंट, और मैं तुम्हारे डीएम में कुछ गाइड्स भेज दूंगा।